आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, अगले महीने अक्टूबर लग जाएगा, मौसम तब्दील हो जाएगी और वायरल चल जाएगा नजले, खांसी, जुकाम, बुखार का। ये बड़े बच्चों के लिए, सबके लिए बहुत ही हानिकारक होता है, बहुत ही नुकसानदायक होता है। इसलिए हम आपके लिए लाए हैं रेक्स जोशानदा सिरप। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, रेक्स जोशानदा सिरप है। ये नजले, जुकाम, खांसी, बुखार का बहुत ही बेहतरीन और बढ़िया सिरप होता है। ये जड़ी बूटियों से बना होता है, जैसे उन्नाव, सफिस्ता, खत्मी खुबाजी, इन सब चीजों से बना होता है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं। तुकमे खत्मी, तुकमे खुबाजी है, उन्नाव है, मुलेडी है, सफिस्ता है। थैंक यू, शुक्रिया दोस्तों। आप हमसे भी मंगा सकते हैं, हमारा नंबर स्क्रीन पर।